आज हम जानेंगे एक और स्पेशल कॉइन के बारे में। ये है आपका एक डाई रोटेशन कॉइन। डाई रोटेशन का मतलब ये है कि यहाँ पर देखिए, अगर हम इसे पीछे पलटते हैं तो ये इस डायरेक्शन में है, ठीक है। यानी कि इसका ठीक अपोजिट जो है वो सेम फ्रंट में नहीं है, तो इसे बोलते हैं 9 o'clock डाई रोटेशन, ठीक है। क्योंकि अगर आप घड़ी की सुई से इसे मैच करें तो इसका रोटेशन किधर 9 o'clock पे है, ठीक है। तो ये होता है डाई रोटेशन कॉइन। इस कॉइन की कीमत लगभग 150 से 200 रुपये होगी। ये डिपेंड करेगा कि आपके कॉइन की कंडीशन कैसी है।